हेलो एवरीवन। तो गाइज आज मैं बात करने वाली हूँ सर्दी खांसी से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू उपाय। जी हाँ गाइज, सर्दी खांसी हो जाती है, काफी ज्यादा प्रॉब्लम होता है। इस सर्दी खांसी मौसम बदलते हुए टाइम में काफी ज्यादा लोग के साथ शिकायत होती है। आपको जल्दी दवाई नहीं खाना होता है, क्योंकि जल्दी खाना भी नहीं चाहिए। सर्दी क्या है ना, ये आमतौर पे सभी लोग के नॉर्मल सी बीमारी है, ऐसा कुछ खास ज्यादा वो नहीं है। तो इसको थोड़ा सा दो दिन 2.5 दिन रहते ही हैं, ठीक हो जाते हैं। तो कुछ घरेलू उपाय आप कर सकते हैं, जो कि मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में। अदरक और शहद। जी हाँ गाइस, अदरक के रस को, उसका जो अदरक का रस है उसको निकाल कर 2 चम्मच शहद में मिला लें और इसे दिन में 2 से 3 बार ले। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो कि गले की राहत पहुंचाने में काफी ज्यादा मदद करता है। तो ये था छोटा सा उपाय। अगली उपाय मैं बोल रही हूँ गाइस, हल्दी वाला दूध। गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी डालें और सोने से पहले पीने से इसमें एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो कि सर्दी खांसी से राहत दिलाने में काफी ज्यादा मदद करता है। नींबू और शहद। जी हाँ गाइस, नींबू का रस 1 चम्मच शहद मिलाकर पीने से नींबू में विटामिन सी होता है, जो इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करता है, और शहद गले को राहत देती है। अगर आपके गले में खराश हो गई है तो शहद है जो काफी ज्यादा राहत देती है। तो नींबू और शहद का भी सेवन आप कर सकते हैं। काली मिर्च और शहद। काली मिर्च जो सब्जी में यूज करते हैं, जिसको गोलकी भी बोलते हैं, तो काली मिर्च का पाउडर लेना है, 1 चम्मच शहद में मिला करके आपको खाने से खांसी को कम करता है। एंड उसके साथ साथ गाइस, अगर सर्दी होने के जो भी लक्षण हो, तो आगे जो खांसी के बाद सर्दी होती है उसको घटा देता है। स्टीम लेना। जी हाँ गाइस, स्टीम बहुत ही ज्यादा अच्छा उपाय है सर्दी खांसी के लिए। अगर सर्दी हो गई है तो आप एक बर्तन में गर्म पानी लिए, उसमें कुछ पत्तियां पुदीना या अजवाइन डालें। अगर पुदीना पत्ता है तो ठीक है, अदरवाइज उसमें अजवाइन डालें। अपने सिर को एक तौलिए से ढके, उसके बाद भाप लें। नाक और गले की जकड़न, जो सर्दी के कारण आपके जो गले जाम हो गए हैं, उसको कम करने में काफी ज्यादा मदद मिलता है। नेक्स्ट मैं बात करूं गाइस, तो तुलसी की पत्ते। तुलसी के पत्ते और अदरक को उबाल करके उसका पानी पिए, इससे आपके काफी ज्यादा गले में राहत मिलती है। अजवाइन का भाप लीजिए, अजवाइन पानी पीजिए। पानी में अजवाइन को खौला करके, और थोड़ी सी आप चाय पीते हैं तो चाय पत्ती डाल के उस पानी को पीजिए। इससे खांसी है जो कम होगी, सर्दी कम होगी। तो ये सारे थे छोटे छोटे उपाय। आई जस्ट होप आप लोग को हमारा वीडियो पसंद आया हो गाइस। तो आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो आज के लिए इतना ही। थैंक यू।